एक बार की बात है, एक इंसान जैसा दिखने वाला कुत्ता था, बहुत गरीब। वो भूखा रहता था और उसके दो दोस्त भी हमेशा भूखे रहते थे। एक दिन पेट की आग ने उसे सोचने पर मजबूर किया, क्यों ना चोरी कर लूं। हिम्मत करके उसने चोरी की, लेकिन उसी समय पकड़ा गया। डांट पड़ी, शर्म भी आई। फिर उसने ठान लिया, अब से सिर्फ मेहनत। वो छोटे छोटे काम करने लगा। पहली कमाई से जब उसने अपने दोस्तों के साथ खाना खरीदा, उसके दिल में पहली बार असली मजा आया, मेहनत का मजा। और उस दिन से वे तीनों खुश रहने लगे, ईमानदारी से।